एक ट्रायंगल के 3 एंगल है, मान लीजिए ए बी सी, और बराबर टोटल हो गया 180 डिग्री। अगर मैं 180 डिग्री में से सी को माइनस कर देता हूं और दोनों को डिवाइड कर देता हूं तो ये आ जाएगा ए प्लस बी बाई 2, ये आ जाएगा 90 डिग्री माइनस सी बाई 2। अगर मैं इसके आगे साइन लगा दूं और इसके आगे भी साइन लगा दूं तो ये 90 माइनस थीटा हो गया, तो साइन ए प्लस बी बाई 2 जो है वो बदल जाएगा कॉस सी बाई 2 के अंदर। तो अगर ऐसे ही रिलेशन आपको पता है, साइन कॉस में बदलता है, कौन किस में बदलता है, तो बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आएगा? फटाफट से पूरी क्लास।